जो न करना था कर गई, मैं भी कित जाके मर गई, जो न करना। Hey guys, welcome back to my channel. How are you all? I hope you all are doing good, but I'm not. पता है क्या होता है मेरे साथ? मुझे पता नहीं क्यों गर्मियों में बहुत ज़्यादा कोल्ड होता है। रीज़न मेरे को नहीं पता, लेकिन जितना थोड़ा बहुत मुझे समझ में आता है, मुझे ऐसा लगता है जब मैं बहुत ज़्यादा गर्मी में जाती हूँ, लाइक धूप में जाती हूँ, धूल में जाती हूँ, तो मुझे कोल्ड की प्रॉब्लम हो जाती है। पता नहीं क्यों होता है ऐसा, लेकिन होता है, मुझे कोल्ड हो जाता है। मैं इतनी परेशान होती हूँ, उससे इतनी परेशान हो। चलो गर्मी के बाद आपको फ़ैन एसी की कोल्ड की वजह से हवा से प्रॉब्लम होती है, वैसे आपको गर्मी लगती है, तो समझ नहीं आता एक्चुअली क्या करें। और कोल्ड में आप कोई भी दवाई लेते हैं ना, तो पता नहीं क्यों ऐसा लगता है कि दवाई भी काम नहीं कर रही है। सॉरी। तो मुझे ना कोल्ड की 2-4 चीज़ें हैं जो मैं यूज़ करती हूँ, फ़ायदा होता है मेरे को, मतलब उनसे, मतलब जैसे कोल्ड 2-4-5 दिन रहने वाला है तो वो 1 या 2 दिन में चला जाता है। तो मैंने सोचा आपके साथ शेयर करूँ। लेकिन गाइज आज की जो वीडियो है वो मैं सिर्फ शेयर नहीं करूँगी आपके साथ, अपने वो मुझे नहीं पता क्या बोलते हैं, नुस्खे जो भी होता है वही आज आपको भी बताना है कमेंट सेक्शन में। अगर आपको कोल्ड से बचने की कुछ चीज़ें पता है कि कोल्ड को कैसे जल्दी ठीक कर सकते हो, तो प्लीज़ आप भी मेरे साथ शेयर करेंगे। चलिए मैं आपको अपनी शेयर करती हूँ और आप मुझे प्लीज़ अपनी आइडियाज़ बताएंगे या वो चीज़ें बताएंगे जो आपकी मम्मा अम्मा या घर के कोई भी आपको सजेस्ट करते हैं ना कि ये करो इससे ठीक हो जाओगे, तो प्लीज़ मेरे साथ शेयर कीजिएगा। मैं बहुत परेशान रहती हूँ और जो मेरे पास हैं वो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। चलिए बिकॉज कोल्ड में परेशानी होती है बहुत ज़्यादा। आज मेरी आवाज़ भी ऐसे कर रही है, ऐसा कुछ जा रहा है ना, मेरे को पेन भी हो रहा है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, जो सबसे पहला चीज़ है, जो सबसे पहले आई थिंक ये सभी को पता होगा और सबके घर वाले जो होंगे फैमिली मेम्बर वो सजेस्ट भी करते होंगे कि ऐसा कीजिए और इससे फ़ायदा भी होता है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, अगर आपको कोल्ड है तो आप चाय पी सकते हैं। चाय, हार्ड चाय, मतलब जो कोल्ड वाली जो टी होती है वो थोड़ी डिफरेंट बनती है, मतलब लाइक उसमें अदरक, तुलसी पत्ता, इलायची, लौंग, आप ये सब कुछ डालिए और उसे अच्छे से बॉईल कीजिए। मतलब आपने अगर 1 गिलास पानी लिया है ना, मतलब 1 कप जो जिसमें आप चाय पीते हैं, तो वो अगर आपने 1 कप पानी लिया है तो उसे जो ना गर्म करते करते आप हाफ़ कर लीजिए, ठीक है। उसके बाद उसमें आप चीनी और दूध डालिए, थोड़ा सा दूध। अगर बिना दूध भी पी सकते हैं तो आप वो भी कर सकते हैं, लेकिन मैं नहीं पी पाती हूँ तो मैं दूसरों को भी सजेस्ट नहीं करूँगी। लेकिन अगर आप पी सकते हैं तो वो पीजिए क्विकली, मतलब इतना अच्छा इफेक्ट होता है उसका। आप रात को पी के सो जाइए, और अगर मेरी तरह स्टूपिड नहीं है, बिना फ़ैन एसी के सो सकते हैं तो प्लीज़ वैसे सो जाइए, तो और जल्दी इफेक्ट होगा। लेकिन मैं नहीं सो पाती हूँ बिकॉज मुझे बहुत गर्मी लगती है। तो मैं क्या करती हूँ, चाय पीने के बाद अपना फेस कवर करके सो जाती हूँ, जो कि मेरे लिए वो भी बहुत मुश्किल है क्योंकि मैं फेस पे कपड़ा डाल के नहीं सो पाती। लेकिन अगर आप कर सकते हो तो कीजिएगा और देखिएगा, इसका रिज़ल्ट बहुत अच्छा है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है दूध एंड हल्दी। यस, दूध एंड हल्दी। आप क्या कर सकते हैं कि 1 गिलास दूध लीजिए, दूध को बॉईल कीजिए, उसमें शुगर डालिए और उसके बाद उसमें 1 स्पून हल्दी डाल के उसे मिक्स कीजिए और पी लीजिए। सेम प्रोसीजर अपनाइए जो चाय के साथ करेंगे, पी के सो जाइए। अब यकीन मानिए इतना अच्छा बेनिफिट मिलता है इसका, बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा और आपको बहुत अच्छा फील होगा। जल्दी कोल्ड भाग जाएगा, जिससे आप बहुत परेशान होते हैं, जिससे कि मैं अभी बहुत परेशान हो रही हूँ। तो करके देखिए और मैं फिर बोल रही हूँ, मुझे बताइए अगर आपके पास भी कोई अच्छे सजेशन है, प्लीज़ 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 मेरे साथ शेयर कीजिए। मैं आपको जो 2 बताने जा रही हूँ ना, मुझे नहीं पता ये दूसरों के फैमिली में होता है या नहीं होता है, ये सच में ऐसा होता है, लेकिन मेरे साथ बहुत अच्छा रिजल्ट है इनका। और मुझे ऐसा लगता है शायद ये हम लोगों ने ना पर्सनली इन्वेंट किया है कि अरे इससे कोल्ड भाग जाते हैं, लेकिन सच में हमारा भाग जाता है। तो आप भी ट्राई करके देख लीजिए और बहुत यमी भी है। फर्स्ट है बेसन का हलवा। यस गाइस, आप बेसन का हलवा बनाएं और उसे गरम गरम खाएं, थोड़ा सा एक्स्ट्रा शुगर डाल के उसे गरम गरम खाएं। और उसके बाद पानी नहीं पीना है, ठीक है। आपको बहुत प्यास लगेगी लेकिन पानी नहीं पीना है, एटलीस्ट 1 आवर तक पानी नहीं पीना है।
तो जब आप इसे खाएंगे तो देखिएगा आपको कोल्ड में बहुत आराम लगेगा, बहुत ज़्यादा आराम लगेगा। तो आप वो ट्राई कर सकते हैं, करके देखिएगा, फिर मुझे बताइएगा कि सच में आपको बेनिफिट हो रहा है या नहीं हो रहा है। नेक्स्ट है गाइस जवे। आई डोंट नो आप में से कुछ लोग जानते होंगे क्या नहीं कि जवे क्या होता है। अगर नहीं बताया तो जवे देख लीजिए। और आजकल बीकानेर पे, हल्दीराम पे, किसी भी अच्छी जगह से आप ले सकते हैं, रेडीमेड भी मिलते हैं। वैसे हम लोग घर पे बनाते हैं, मेरी मम्मा बनाती हैं हाथों से, मैं भी बना लेती हूँ, मैं गुड गर्ल यू नो। तो आप वो बना सकते हो। उसे क्या करेंगे, आप दूध लीजिए, मतलब अगर 1 कटोरी बनाना है तो 1 कटोरी दूध लीजिए, उसे बॉईल कीजिए, उसमें शुगर डालिए और थोड़े से जवे डाल दीजिए। उसके बाद उसे 5 से 10 मिनट बॉईल कीजिए और उसके बाद उन्हें गरम गरम खा लीजिए। गाइस सच में इतना इफेक्टिव है ना, इतना इफेक्टिव है, ट्रस्ट में इतना इफेक्टिव है कि आपको बहुत फ़ायदा होगा, उससे बहुत फ़ायदा होगा। सो गाइज मेरे पास सिर्फ यही टिप्स हैं, मैं इन्हें फॉलो करती हूँ। लेकिन अगर इनके अलावा भी आपके पास कुछ है जो आपकी मम्मी बताती हैं, अम्मा बताती हैं, आस पड़ोसी, रिश्तेदार, फैमिली जो भी बताते हैं, प्लीज़ मेरे साथ शेयर कीजिए ना। मैं इतनी परेशान होती हूँ ना गर्मी में कोल्ड से, इतनी परेशान होती हूँ कि मेरा गला, मेरा नोज़ी, पता है आपको, पता है जब आप ऐसे करते हो कि आपके नोज़ी में पेन होता है क्या, आपकी नोज़ी में ऐसा हो जाता है कि इधर घाव हो गए, मुझे हो जाता है यार, इतनी परेशान होती हूँ ना। तो मुझे प्लीज़ इस परेशानी से बचाओ एंड प्लीज़ मेरे साथ शेयर कीजिए आपके जो भी जो भी आपके पास है डिटेलिंग इस चीज़ के बारे में, कि आप क्या क्या कर सकते हो, वो प्लीज़ आप मेरे साथ शेयर करो, ठीक है। होप अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए एंड शेयर भी कर दो यार, प्लीज़ व्यूज़ बढ़ाओ ना वीडियो पे, शेयर करो प्लीज़, ज़्यादा से ज़्यादा देखो। एंड अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ओके। वरना मैं आपको श्राप देती हूँ कि आपको मेरा कोल्ड हो जाए और पूरी रात आप मेरे कोल्ड से परेशान रहें। जाओ, आप सबको मेरा श्राप है ये। नहीं कुछ नहीं हो रहा है, लेकिन प्लीज़ मेरे साथ शेयर करना, ओके। बाय।